जय हिंद दोस्तों। आज हम नेचर से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों के बारे में जानेंगे। फैक्ट नंबर 1। हिमालय के ग्लेशियर पिघलते हुए पानी की आवाज़ अंतरिक्ष में भी सुनी जा सकती है। नासा के अनुसार गर्मियों में बर्फ पिघलने वाली आवाज़ इतनी तेज होती है कि इन्हें अंतरिक्ष में भी आसानी से सुना जा सकता है। फैक्ट नंबर 2। मधुमक्खियाँ सूर्य की स्थिति का पता लगाने के लिए प्रकाश के पराबैंगनी स्पेक्ट्रम का उपयोग करती हैं। फैक्ट नंबर 3। महासागर रहस्यों से भरे हैं। माना जाता है कि इनमें विशालकाय क्रिस्टल गुफाएं हैं जो शहरी जितनी बड़ी हो सकती हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस।